नमस्कार दोस्तों यूनिक हेल्थ वीडियोज़ में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे जब इंसान के गले में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या इंसान को सूखे दसके की खांसी हो जाती है या इंसान के गले में किसी प्रकार की खराश हो जाती है तो दोस्तों उसमें क्या घरेलू उपाय अपनाना चाहिए। दोस्तों इसमें एक बहुत अच्छा घरेलू उपाय आज मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इसमें आपको एक शीशी छोटे वाली शहद की ज़रूरत पड़ेगी और इसमें मुख्य रूप से शहद ही काम आता है। दोस्तों इसके लिए आपको एक छोटी शीशी लेके उसमें से लगभग 1 चम्मच शहद सुबह, दोपहर और शाम तीनों टाइम 1-1 चम्मच शहद आपको हाथ पे लेके या ऐसे ही चम्मच में लेके उसे अपनी जीभ से चाटना है और अच्छी तरह उसे निगल लेना है। तो दोस्तों आप देखना कुछ ही दिनों में आपके गले की खराश या खांसी या दसके वाली खांसी सब बिल्कुल साफ़ हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी और दोस्तों आपका गला बिल्कुल साफ़ हो जाएगा और इससे आपकी खांसी बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है, इसे ज़रूर अपनाएं। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो कृपया इसे शेयर करें और इस चैनल को कृपया सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।